Student, you have seen that in the last session, we have cleared these things about cylinder. And in cylinder, we have defined what is radius, what is height of cylinder, what is curved surface area, total surface area, and what is volume. Okay, now in this case, you will see that when we define it in total surface area, so we have defined two circles, upper and lower, and one rectangle. So we defined the area of the formation as 2 pi r, r plus h. Now, if we go to curved surface area, so curved surface area is equal to 2 pi rh. Ye humne already kya kar rakha tha? Define kar rakha tha. And if you see that, what is the volume? So volume ke liye bache humne ye define kiya tha, ki the area of the base, which is equal to pi r square, and the height of this राइट सर्कुलर सिलेंडर, तो वो भी हमने डिफाइन कर रखी थी कि वी कैन डिफाइन द वॉल्यूम ऑफ एनी सिलेंड्रिकल वेसल एज पाई आर स्क्वायर एच. नाउ वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट फेज ऑफ दिस क्वेश्चंस. इन द लास्ट सेशन वी हैव डन सर्टन क्वेश्चन रिलेटेड टू एरिया. द एरिया मे बी कर्व्ड सर्फेस एरिया और द एरिया मे बी टोटल सर्फेस एरिया. नाउ टूडे ऑनवर्ड्स I am going to start with the next exercise of your booklet, which is NCERT, and I am going to start with the exercise 13.6. Which exercise? 13.6. And what is given here? How we define the volume? Okay, so let us start with some good questions of this exercise. But keep one thing in mind, when we are solving the questions, keep this thing in mind, cylinder is also called right circular cylinder, in which this is height, this is radius. Okay, so I will again recall what is the volume of cylinder, pi r square, and it is always in cube units. Samjh rahe ho bache, cube unit ka meaning kya hua? Yes, either it is centimeter cube or it is meter cube, or even volume can also be given in liters. अच्छा बताओगे 1 liter is equal to how many centimeter cubes? So 1000 centimeter cube. Yes, 1000 centimeter cube. And the same thing will be converted into meter cubes. Okay, तो ये बड़ा ख्याल रखना बच्चे. अच्छा what is the difference between volume and capacity? If you can recall it, anyone, what is the basic difference between volume and capacity? Although both are same things, okay, but capacity is the quantity which the vessel or anything contained in it. Either aap keh sakte hain ki isme aap kitna water, kitna mud, kitna oil dal sakte ho, that is called the capacity. Okay, and the volume is the space occupied by this vessel. तो दोनों ऑलमोस्ट सेम थिंग है, बट इनमें प्रैक्टिकली हम इसको डिफरेंट वे में डिफाइन करते हैं. तो लेट अस स्टार्ट विद योर क्वेश्चन नंबर वन. प्लीज सी योर एनसीईआरटी बुक एंड वी आर मूविंग ऑन दिस क्वेश्चन. द सर्कमफ्रेंस ऑफ द बेस ऑफ द सिलेंडर सिलेंड्रिकल वेसल इज 132. देखिए ये दिया हुआ बच्चे, आई एम गोइंग टू ड्रॉ दिस सर्कमफ्रेंस. One 132 centimeter
एंड इट्स हाइट इज 25, और इसकी हाइट कितनी है 25 सेंटीमीटर. हाउ मेनी लीटर्स ऑफ वाटर इट कैन होल्ड. देखिए बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि सपोज दैट उसने कहा कि हाउ मेनी लीटर वाटर, वाटर इसके अंदर कितना जा सकता है. इफ वी वांट टू ऐड वाटर इन इट, तो हाउ मेनी लीटर इट कंटेन इन फॉर्म ऑफ लीटर्स. अच्छा अब ये कैपेसिटी होगा ना बच्चे, कैपेसिटी का मीनिंग क्या होता है, वॉल्यूम. एंड फॉर वॉल्यूम वी नीड टू थिंग्स, तो वी नीड टू थिंग्स. ओके एग्जाम आइडिया, वो तो बुक ले लगे सर क्लास ले रहे हैं बस ऊपर मड़े दिखाना था क्लास. हेलो प्लीज एंड लेट अस स्टार्ट. इट विल टेक 132 एज अ सर्कमफ्रेंस एंड वी नो दैट सर्कमफ्रेंस इज इक्वल टू 2πr इज इक्वल टू 130. बच्चे पहले तो ये बताओ क्या ये पता चल गया मैंने क्या लिखा है. यस सर. बिकॉज आपको उसका पेरीमीटर दिया था. फ्रॉम हियर यू कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ आर. इसको कैंसिल करने की जरूरत नहीं है, जस्ट गो अहेड विद दिस. आर इज इक्वल टू 132 अपॉन 2π. नाउ वी नो दैट वॉल्यूम ऑफ अ सिलेंडर. हाँ जी कैन यू रिकॉल द फॉर्मूला. सर पाई आर स्क्वायर एच. पाई आर स्क्वायर एच, वेरी गुड. एंड सी दैट पाई आर वी कैन राइट दिस वन 132 अपॉन 2π होल स्क्वायर. एंड व्हाट इज एच. सर 25 सेंटीमीटर. 25 सेंटीमीटर. बच्चे वी कैन राइट इट एज पाई into 132 into 132 upon 4π square is equal to 25. पहले तो ये बताओ is it okay? Yes sir. अब जरा आगे चलते हैं बच्चे, how we can solve it in next sense. देखिए क्या होगा, मैंने पाई को as it is रख लिया, just close पाई with पाई. ओके किसी को डाउट तो नहीं है इसमें. नो सर. नाउ वी कैन सॉल्व इट, वी कैन राइट इट एज 132 इनटू 132 2 इनटू 22 अपॉन 7 मल्टीप्लाइड बाय 25. दिस 7 कैन बी टेकन ऑन द अपर साइड. नाउ सॉल्व इट प्रॉपरली. This 2, 64. Got my point? Now, 11, this 2, and you can solve it. But you just multiply it, you will get 34,650 centimeter cube is the volume. अभी अभी आप में से किसी ने बताया था बच्चे मेरे को कि 1 लीटर इज इक्वल टू हाउ मेनी सेंटीमीटर क्यूब. 1000 सेंटीमीटर क्यूब. देयरफॉर इफ आई वांट टू चेंज द वैल्यूज 34,650 सो वी विल डिवाइड इट. This is 34.65 liter. हो जाएगा ना बच्चे 34.65 liters.
जस्ट वेट। किसी को डाउट इस क्वेश्चन में? नो सर। नो सर। इजी है ना क्वेश्चन तो? यस सर। ओके, नाउ सी द नेक्स्ट वन। हम कैपेसिटी पे ही डील करेंगे बच्चे, एंड और मे बी वी कैन कॉल इट वॉल्यूम। नाउ सी योर सेकेंड क्वेश्चन। द इनर डायमीटर ऑफ सिलेंड्रिकल वुडन पाइप। देखो मैंने उस दिन भी आपको कहा था, व्हेन वी आर फाइंडिंग अ पाइप, लेट अस सपोज दिस इज द सिलेंड्रिकल वुडन पाइप। ओके, इसको थोड़ा सा और बच्चे हम कोरलेट कर देंगे लाइक दिस। ओके, व्हाट ही सेड, द इनर डायमीटर, व्हाट आई कैन से दिस डायमीटर, इनर इनर डायमीटर इज 24 एंड द आउटर डायमीटर दिस वन इज 28, द लेंथ ऑफ द पाइप इज 35 सेंटीमीटर। ओके, फाइंड द, बच्चे देखना व्हाट इज गिवन टू यू, फाइंड द मास ऑफ द पाइप इफ 1 cm³ इज इक्वल टू 0.6 ग्राम। आप क्या करेंगे बच्चे मास के लिए? फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट वी कैन डू, वी विल फाइंड द वॉल्यूम। वॉल्यूम कम्स इन द फॉर्म ऑफ सेंटीमीटर क्यूब एंड देन वी मल्टीप्लाई दैट सेंटीमीटर क्यूब विद 0.6 ग्राम एंड दैट इज द मास। बट बच्चे आपने मास किस चीज का फाइंड आउट करना? नाउ ट्राई टू फोकस ऑन माय पॉइंट। यू हैव टू फाइंड आउट द, टेल मी प्लीज, आपने मास फाइंड आउट करना बच्चे, तो मास आप किसका फाइंड आउट करें? इस पाइप का, ये okay, if you see your question, it will clearly say, check it again please, बहुत अच्छा question है आपके पास। ये जो question मैं आपको बता रहा हूं, the inner diameter of cylindrical wooden pipe is 24 centimeter and outer diameter is 20, the length of the pipe is 35 centimeter, find the mass of the pipe, यानी मैंने just इस पे workout करना है, this one. ओके, एंड फॉर दैट बच्चे आप इंटरेस्टिंगली देखिए व्हाट आई एम गोइंग टू, देखिए पहले मैं क्या करूंगा, आउटर डायमीटर इज 28 एंड इनर डायमीटर इज 24। नाउ यू विल नो इट वेरी वेल, व्हाट इज द आउटर रेडियस, आउटर रेडियस इज 14 एंड इनर रेडियस इज 12। तो बच्चे सबसे पहले क्या होगा, मैं सेंट्रल पॉइंट से डिस्कस करूंगा और पाइप का ये वाला क्या फाइंड आउट करूंगा, वॉल्यूम। तो वॉल्यूम विल कम एज पाई आर स्क्वायर इनटू एच। ये आउटर साइड से उसका क्या हुआ बच्चे, वॉल्यूम हुआ, एंड आई विल सब्ट्रैक्ट वॉल्यूम फ्रॉम द इनर साइड। प्लीज आप इसको चेक कीजिए वेदर यू विल गेट इट और नॉट। देखिए जब मैंने इस पाइप का रेड पार्ट का वॉल्यूम ही करना है तो पहले मैंने आउटर पार्ट का वॉल्यूम किया। यस सर, कैन वी टेक द रेडियस कॉमन एंड देन सबट्रैक्ट देम? आई विल डू दैट, चेक इट। ठीक, मैं इसके आगे जा रहा हूं बच्चे। अब देखिए क्या हुआ, आई विल टेक पाई एंड एच एज कॉमन क्वांटिटी। बच्चे आपने पता क्या करना है, वेट ऑफ द वुड फाइंड आउट करना है, इस वुड का जो मैंने रेड की हुई। तो सबसे पहले मैं इसका वॉल्यूम फाइंड आउट कर रहा हूं। फॉर वॉल्यूम यू विल टेक आर स्क्वायर माइनस आर स्क्वायर, सिंपली वी कैन राइट इट एज पाई एच आर प्लस आर एंड आर माइनस आर। आप सब लोग जानते हैं सेंटीमीटर क्यूब। नाउ कम ऑन टू दिस, पाई इज इक्वल टू 22/7, एच इज इक्वल टू 35। नेक्स्ट वन,
R plus R, 14 plus 12, it becomes 26. 14 minus 12, it becomes 2. Solve करेंगे, तो जब हम इसको solve करेंगे, तो it is 5. And with the help of our calculator or calculations, we will do this one. Calculator means mind calculator, not other one calculator. Okay. Up, this is the volume. Now, what I want to find? I want to find mass of the wood. So, for mass, it is given to me 1 centimeter cube is equal to 0.6 gram. Therefore, I will write 5720 with 0.6 gram. Okay. Check kijiye bache and try to solve it. Hum isko kaise likhenge? 572 into 6 by 10. कैंसिल, ये ग्राम्स में हो रहा है बच्चे, समझ रहे हो मेरी बात को? तो ग्राम्स में कितना हो गया? 3442 ग्राम. और आप इसको आगे किस में चेंज कर सकते हैं? केजी में. तो केजी में क्या करेंगे? जस्ट डिवाइड इट विद होम. Yes. Divide किसके साथ करेंगे हम? Divide it with 1000. तो it becomes 3.442 kg. तो ये उस wood pipe का क्या होगा? Mass होगा. Got my point? अच्छा, are you getting my voice or not? Yes, sir. Yes, sir. Okay, okay. चलिए, अब एक और क्वेश्चन पे आते हैं बच्चे. Come on to question number 4 of your book. सभी के पास अभी book available है ना? Yes, sir. हाँ, please see the book along with this question. Okay. Check it. What is good? A soft, if the lateral surface area of the cylinder, देखिए, make a diagram. Always make a diagram. अच्छा, tell me, what is the formula of lateral surface area of the cylinder? The 2 pi RH. Yes. So he has given me the lateral surface area of the cylinder, which is equal to 94.2 centimeter square, and its height is 5 centimeter. Aur iski height kya hai? 5 centimeter. And then find the radius of the base. Ab aap uske baad iska kya find out kijiye? रेडियस फाइंड आउट करना है किसका? बेस का. एंड उसका क्या फाइंड आउट करना बच्चे? वॉल्यूम भी फाइंड आउट करना. देखिए, हाइट इज गिवन. कम ऑन टू माय पॉइंट. अब क्या चल रहा है? अभी अभी आप में से किसी ने बताया लेटरल सरफेस एरिया. तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, लेटरल सरफेस एरिया इज इक्वल टू 2 pi RH, which is equal to 94.2 centimeter square. Bache, ab dekhiye what we can do. H is given to you, pi is given to you, and we will find the value of R. To chaliye pehle R hi find out karte hain. 2 pi is equal to 22/7. R we gonna find. H is equal to 5. This is equal to 94.2 centimeter. Now, if you want to find out the value of R, just translate the values in different sense. R is equal to 9. Sir, the upper one we will take down and the down 7 we will take to up. We will take the width like this one. 2 into 22 into 5. Just for your knowledge. Aap sab jaante hain ki aisa hoga is question.
तो अब हम इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे. इफ अच्छा एक चीज और देखिए बच्चे, बड़ी इंटरेस्टिंग है. हैव यू सीन द क्वेश्चन? एवरीबॉडी प्लीज रिस्पॉन्ड मी, हैव यू सीन द क्वेश्चन? यस सर. यस सर. आपने क्वेश्चन में एक इंटरेस्टिंग चीज देखा होगा बच्चे, व्हाट इज गिवन टू यू, टेक पाई एज 3.14. इट्स अ सजेशन फॉर यू कि इंस्टेड ऑफ टेकिंग 22/7 जस्ट टेक 3.14. अच्छा अब आप पूछेंगे इससे क्या होगा बच्चे, इससे कैलकुलेशन एग्जैक्ट हो जाती है. तो इंस्टेड ऑफ यूजिंग 22/7 तो वी विल यूज 2 × 3.14 दिस वन, बिकॉज ये आपको इस तरह से क्या किया गया फॉर्म, इस तरह से क्या है फॉर्मेट प्रोवाइड किया गया. देखिए कितना इंटरेस्टिंग होगा. अब सॉल्व करने का तरीका देखिए मेरा, 942/2 3/14/10 × 5 और ये 19.2 को भी हम किस में लिख लेंगे, 94.2 को भी हम इस रेफरेंस में क्या कर सकते हैं बच्चे, यूज कर सकते हैं. ये 3.14 था तो उसको किस में लिख सकते हैं, 100 चेक कीजिए, दिस एंड दिस विल कैंसिल. 942/314 बिकम्स 3 cm. तो दिस इज द रेडियस ऑफ योर सिलेंडर. और आगे का उसने क्या कहा था, वॉल्यूम. तो वी नो दैट फॉर्मूला फॉर वॉल्यूम इज पाई आर स्क्वायर एच, और पाई को हमने फिर से क्या यूज करना है, 3.14 आर स्क्वायर 9 एंड एच इज इक्वल टू 5. 9 × 5 = 45, 45 × 3.14 अल्टीमेटली यू विल गेट 141.3 cm. This is the way we can solve the question. कोई डाउट बच्चों इसमें? तो ये भी आपके इस क्वेश्चन की क्या हो सकती है, फॉर्मेशन हो सकती है. ओके फ्रॉम, चेक मी अगेन, फ्रॉम लेटरल सरफेस एरिया हमने किसको कैलकुलेट किया, रेडियस को, एंड बाय यूजिंग रेडियस एंड दिस साइड फाइंड आउट द वॉल्यूम. अच्छा इफ यू सीन दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन बच्चे, इसमें एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, व्हेन यू ट्राई टू सॉल्व दिस क्वेश्चन, इसमें आपकी कैलकुलेशन बहुत एग्जैक्ट होनी चाहिए. ओके और ये टोटली क्वेश्चन किस पे बेस्ड है, कैलकुलेशन पे ही बेस्ड है. अगर आपकी कैलकुलेशन में गड़बड़ है तो फिर ये क्वेश्चन क्या करेंगे, प्रॉब्लम कर सकते. ओके तो इसलिए थोड़ा सा इनको देखिएगा कि हाउ वी विल मूव ऑन दिस क्वेश्चन. आगे चलें, लेट अस स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर 5. क्वेश्चन नंबर 5 अब देखिए, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है. क्वेश्चन नंबर 5, इट कॉस्ट रुपीज 2200 टू पेंट द इनर कर्व्ड सरफेस एरिया ऑफ द सिलेंडर. अब देखिए क्या है, हेयर इज अ सिलेंडर, ओके, एंड इनर कर्व्ड सरफेस एरिया इज दिस वन, कि अंदर से आप उसका सरफेस एरिया क्या करना चाहते हैं, पेंट करना चाहते हैं इनर से. ये तो आपको आउटर लग रहा होगा ना, तो जैसे हम पाइप को अंदर से पेंट करना चाहते हैं तो लाइक दैट. ओके हाँ, व्हाट इज गिवन टू अस, ही हैज गिवन, इट इज 10 meters deep. 10 meters deep का मतलब क्या हो गया बच्चे, व्हाट इज द डेप्थ, इन दिस केस हाइट. ठीक, इट कॉस्ट ऑफ पेंटिंग इट एट द रेट ऑफ 20 rupees per meter. अब देखिए क्या हो गया, अब इसका मतलब है कि उसकी जो कॉस्ट है वो 20 rupees per meter square है, और ये क्या है बच्चे, उसकी
टोटल कॉस्ट है। अच्छा अब देखिए, मैंने पेंट कौन सा करना था, इनर कर्व्ड सरफेस एरिया। नोट कीजिए, ये टोटल कॉस्ट है, ये पर मीटर स्क्वायर की कॉस्ट है। तो हम क्या करेंगे बच्चे, सबसे पहले 22 को 20 से क्या करेंगे, कैंसिल करेंगे। इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, 110 सेंटीमीटर सॉरी मीटर स्क्वायर। ये आपके पास कौन सा एरिया बन गया, कर्व्ड सरफेस एरिया। पहले तो ये बताइए, सबको ये पता चल गया? यस सर। ये बच्चे टोटल कर्व्ड सरफेस एरिया था, इस कर्व्ड सरफेस एरिया को आपने किससे डिवाइड कर दिया, उसकी पर यूनिट कॉस्ट से डिवाइड कर दिया, तो इट बिकम्स 2200/20। तो ये आपके पास टोटल कर्व्ड सरफेस एरिया बन गया। नाउ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन वी नो दैट कर्व्ड सरफेस एरिया इज इक्वल टू 2πRh। तो 2πRh, ये क्वेश्चन पहले जैसा ही बन गया, इज इक्वल टू 110। नाउ यू नो इट वेरी वेल, h इज गिवन टू यू 110 सॉरी 2। अच्छा एक चीज और देख लेना, व्हेन यू आर सॉल्विंग द क्वेश्चन, कि आपको पाई की वैल्यू गिवन तो नहीं, तो फ्रॉम हेयर आई कैन से 110 टू पाई h, 110 टू, और पाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, 22 × 7, और h की वैल्यू क्या हो जाएगी बच्चे, 10 सेंटीमीटर। सॉल्व इट, क्या होगा, दिस एंड दिस कैंसल्ड, और कैंसिल होने के बाद बचे किसकी वैल्यू निकलेगी, अब आर की वैल्यू। तो वी कैन राइट इट एज 77/44, और इवन आई कैन से 7/4 meter। ये किसकी वैल्यू होगी बचे, रेडियस की। यू कैन कन्वर्ट इट इनटू डेसिमल, बट मैं अभी इनको डेसिमल्स में नहीं कर रहा। एंड दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन, इनर कर्व्ड सरफेस एरिया। तो चलो इनर कर्व्ड सरफेस एरिया तो हमें गिवन ही था, दैट इज 110। सेकंड क्वेश्चन हो गया, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ आर, व्हिच इज 7.4 meter। अब उसने पूछा है कैपेसिटी, तो कैपेसिटी का मीनिंग क्या होता है, वॉल्यूम, व्हिच वी डिनोटेड एज पाई आर स्क्वायर इनटू एच। पाई कैन बी रिटन एज 22/7, आर कैन बी डिनोटेड एज 7/4, एंड एच कैन बी रिटन एज, कैसे लिखेंगे बच्चे एच की वैल्यू को, 10। अब इसको क्या कीजिए, 7 और 7 को क्या कीजिए, कैंसिल कीजिए, और कैंसिल करने के बाद इन वैल्यूज को क्या कीजिए, सॉल्व कीजिए, कि ये हमारे पास क्वेश्चन की वैल्यूज क्या होंगी, 1/5/4/0/16, 4 and 4 = 16। अब आप चाहें तो इसको यहीं पे मीटर क्यूब कर सकते हैं, आइदर यू कैन कन्वर्ट देम इनटू अ डेसिमल। तो दिस इज द वे हाउ वी हैंडल दिस क्वेश्चन, गॉट माय पॉइंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑल्सो वेरी वेरी इंटरेस्टिंग, एंड वट इज गिवन टू यू, द कैपेसिटी ऑफ अ क्लोज्ड सिलेंड्रिकल वेसल ऑफ हाइट 1 meter। देखिए ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होने वाला है, यूनिट्स, वट इज गिवन टू यू, हाइट, हाइट इज 1 meter, एंड capacity of this is 15.4 liter, कितनी capacity है बच्चे इसकी, 15.4 liter। इस
कि क्या है कैपेसिटी. ओके कम ऑन टू द नेक्स्ट फेज. हाउ मेनी स्क्वायर मीटर ऑफ मेटल शीट वुड वी नीडेड टू मेकिंग इट. अब देखिए बच्चे क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है. हाउ मेनी लीटर सॉरी हाउ मेनी मीटर ऑफ मेटल शीट वुड वी नीडेड टू मेकिंग इट. पहले तो ये बताओ अगर हमने ऐसा सिलेंडर बनाना हो तो उसमें शीट की रिक्वायरमेंट होगी, तो उस शीट के लिए हम कर्व्ड सरफेस एरिया फाइंड आउट करेंगे या टोटल सरफेस एरिया. Anybody? Sir, total surface area because it is mentioned that it is a closed cylindrical vessel. Yes. Statement में एक word दिया बच्चे closed cylinder. Closed cylinder का मतलब है कि उसका upper part भी available है, lower part भी available है और curved surface area भी available है. तो that means हम उसका क्या find out करने जा रहे हैं? Total surface area. And for total surface area we required R and उसको R की वैल्यू भी चाहिए और किसकी वैल्यू भी चाहिए? H की वैल्यू भी चाहिए. तो चले चलते हैं पहले तो. First of all, it is given to you that volume is 15.4 liter. Now tell me, अगर 15.4 liter को हमें convert करना हो in terms of meter, तो how we will convert it? Anybody? बच्चे आप शायद भूल गए, आपको ये बताया गया था कि 1 meter क्यूब इज इक्वल टू किसके होता है? 1000 liters के होता है. ठीक, इसका मतलब 1 liter किसके इक्वल होगा? 1/1000 meter cube. तो अब हमारे पास अगर मैं इसको मीटर क्यूब में कन्वर्ट करना चाहूंगा तो आई विल डिवाइड 15.4 with 1000, it becomes meter cube. हो जाएगा? अब इसको थोड़ा सा और भी हम कर देते हैं बच्चे. 154 अपॉन 10,000 मीटर क्यूब. दिस इज द वॉल्यूम. अच्छा अब देखिए, हाइट इज गिवन टू यू एंड नाउ वी विल स्टार्ट टू फाइंड आउट द रेडियस. हाउ वी कैन फाइंड आउट द रेडियस? वी नो दैट वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर इज पाई आर स्क्वायर व्हिच इज इक्वल टू 154 अपॉन 10,000. नाउ आर स्क्वायर इज इक्वल टू 154 upon divided by pi h. So 154 upon 1, 2, 3, 4. Pi की value 22 upon 7 और h की value तो बच्चे कितनी थी आप सबको पता ही है, which is equal to 12. अब देखिए एक interesting चीज बता रहा हूं आपको. Just cancel it. It becomes 7. Or we can write it as 7 into 7 upon 10,000 R square. Or yahan se bache seedha seedha R ki value find out kar lo. That is 7 upon 100 meter. Kisi ko doubt to nahi hai maine kaise find out kiya? Just no, take sir. The square root. Aur ab usne humse pucha tha what is the total surface area, and we know that the formula for total surface area is 2 pi r r plus h, means to say 2 22 upon 7 r is equal to 7 upon 100, and here r is equal to 7 upon 100 means to say 0.07 and height is 1. So we can simply cancel it out. So it becomes 44 upon 100 into 1.07. बच्चे इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए
after multiplying, you will get 0.4708 meter cube. Sorry, meter square. This is the area of the sheet required by us to make a सिलेंडर. देखिए क्वेश्चन ना आपको ऐसे ही देगा, कभी कुछ प्रोवाइड कर देगा, कभी कुछ प्रोवाइड कर देगा, और हमसे पूछेगा कि हाउ वी विल सॉल्व इट. एंड द बेसिक करेक्टर ऑफ दिस क्वेश्चन कि आपकी कैलकुलेशन कितनी कच्ची. इफ यू डू द कैलकुलेशन इन अ राइट सेंस तो आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. नाउ मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 8. Okay. Question 8. A patient in a hospital is given a soup daily in a cylindrical bowl of diameter 7. अच्छा एक interesting चीज बताइए. आप किसी पेशेंट से मिलने गए हैं कभी? यस सर. चलिए एक और चीज बताइए, क्या सूप को सिलेंड्रिकल वेसल में दिया जा सकता है? प्रैक्टिकली कैन वी प्रोवाइड इन अ सिलेंड्रिकल वेसल और समवेयर एल्स? Or in any vessel. Any vessel. ठीक है, तो इस क्वेश्चन में क्या था, सिलेंड्रिकल वेसल दिया हुआ है ऑफ डायमीटर 7, मींस टू से इट्स रेडियस इज 3.5, और वी कैन से 7/2, एंड प्लीज मेंशन द यूनिट्स 7.2 सेंटीमीटर. इफ द बाउल इज फिल्ड विद अ सूप अप टू अ हाइट ऑफ 4 सेंटीमीटर. अब जो वो बाउल है, सपोज कीजिए वो कहां तक फिल है, 4 सेंटीमीटर तक फिल है. ओके, मींस ये जो उसमें सूप डला हुआ है ये यहां तक उसमें फिल्ड है. ओके, if the bowl is filled with a soup to a height of 4 cm, how much soup of the hospital has to prepare daily to serve 250 patient? to ab wo puch raha hai ki agar humne 250 patient ko itna hi soup dena ho to hospital ko kitna soup kya karna padega, prepare karna padega. now you will tell me how we move to solve this question. आप में से कोई भी बताइए कि हम इसको ऐसे कर सकते हैं. सो कैन आई टेल? ओके गो अहेड. सो वी कैन फाइंड द वॉल्यूम ऑफ द वेसल बाय टेकिंग द हाइट एज 4 सेंटीमीटर. यस, बस सिंपल सी बात है बच्चे, हाइट को लीजिए 4 सेंटीमीटर एंड रेडियस इज गिवन टू यू व्हिच इज इक्वल टू 7/2. तो वी कैन से वॉल्यूम इज इक्वल टू पाई R square, 7/2 and 7/2 into H, which is equal to 4 cm. ठीक, अब यहां पे क्या होने वाला है, 2 and 2 4 cancel, 7 and 7 cancel, so it is equal to 154 cm³. ये तो बच्चे सिंगल पेशेंट के लिए है. ओके, अब आपने कितने पेशेंट के लिए बनाना है सर? 250. तो वी कैन मल्टीप्लाई दिस कैपेसिटी विद द वॉल्यूम.
250, this one. और अगर एक चीज और देख लीजिए बच्चे, when you multiply it, you will get 38,500 सेंटीमीटर क्यूब. अच्छा, हम कभी भी ऐसे नहीं बताते 38,500 सेंटीमीटर क्यूब. तो अब हम इसको किस में कन्वर्ट करें, लीटर्स में कन्वर्ट करें. तो लीटर्स में कन्वर्ट करने का मतलब है वी कैन डिवाइड इट विद 1000. तो जब आप इसको 1000 से डिवाइड करेंगे तो आपके पास ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, 38.5 लीटर. कितनी होगी बच्चे, 38.5 लीटर होगी उसकी कैपेसिटी. Got my point? Yes, sir. Yes, sir. Okay. तो बच्चे ये हमारे पास क्या थे, कुछ questions थे from the part of which cylindrical vessel में से, जिसमें हमने सिलेंड्रिकल वेसल की क्या फाइंड आउट करनी थी, कैपेसिटी फाइंड आउट करनी थी. ओके, एंड अब आप इन क्वेश्चंस को थोड़ा सा क्या करेंगे, प्रिपेयर करेंगे कि हाउ वी मूव ऑन टू दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन. नाउ योर डाउट,